व्हाट्स अप एंड वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग ऑन आवर चैनल द सैवेज सिंह व्लॉग्स। तो यार आज मैं जा रहा हूँ अपनी बाइक की रूटीन सर्विस के लिए। मेरे पास है RTR 200, लेकिन उससे पहले मेरे को जाना है कॉलेज, क्योंकि यार टीचरों ने फाइलें मांग रखी इतनी सारी और हम लेट हैं। तो पहले जाएंगे कॉलेज, उसके बाद जाएंगे सीधा सर्विस स्टेशन। तो जल्दी से चलते हैं क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा लेट हो चुका हूँ भाई। ओके ओके गाइस, तो अब मैं आ चुका हूँ सर्विस स्टेशन, जहाँ से मैं अपनी बाइक सर्विस कराता हूँ हर बार यार, राजापुरी द्वारका में। तो जल्दी से पहले बाइक देते हैं सर्विस के लिए, फिर मैं आगे जाऊँगा मैनेजमेंट से बात करने के लिए कि क्या आज RR 310 की टेस्ट राइड अवेलेबल हो सकती। तो अगर हो सकती है अवेलेबल तो आज हम टेस्ट राइड करेंगे और उसका आपको जल्दी से रिव्यू देंगे। ओके Okay guys, so I just took the test ride of RR 310. बाइक इज़ अमेजिंग, मतलब थ्रॉटल रिस्पॉन्स बहुत अमेजिंग है बाइक का। और ऊपर से जो उसका क्लच है प्रिटी लाइट, मतलब उसमें जैसे स्लिपर क्लच है ड्यूक 390 में जो इस बाइक में अवेलेबल नहीं है, लेकिन इस बाइक में उस चीज़ की ज़रूरत नहीं लगती क्योंकि ऑलरेडी क्लच बहुत स्मूथ और बहुत लाइट है। और ऊपर से थ्रॉटल रिस्पॉन्स इस बाइक का बहुत अमेजिंग है। सीरियसली थ्रॉटल रिस्पॉन्स इज़ अमेजिंग। और ऊपर से इस बाइक का जो पोस्चर है वो ना ही ज़्यादा स्पोर्टी है और ना ही बहुत ज़्यादा रिलैक्स्ड है, मतलब ये उन दोनों के बीच का एक मिड पॉइंट है, मतलब ऐसे कहते हैं इसको स्पोर्ट्स टूरिंग टाइप थिंग। सो इसका पोस्चर ही बहुत ज़्यादा डेली राइड के लिए ईजीली हो जाएगा। और द ब्रेक्स ऑन दिस बाइक आर फिनोमिनली गुड, बहुत अमेजिंग ब्रेक्स हैं यार इस बाइक की, बहुत सीरियसली बहुत अमेजिंग ब्रेक्स हैं। एंड आई एम सीरियसली इन लव विद दिस बाइक। मतलब मैं RTR 200 चलाता हूँ डेली, सो मुझे तो बहुत ज़्यादा फ़र्क फील होगा। ऑब्वियसली 300 cc बाइक और 200 cc बाइक में बहुत फ़र्क होता है, लेकिन स्टिल मैंने ड्यूक 390 भी चलाई है बहुत बार। उसके मुकाबले उतनी ज़्यादा पावरफुल नहीं है ये बाइक, बट स्टिल इट इज़ एनफ फॉर योर डेली सिटी राइड एंड इवन सम हाईवे राइड्स। तो टॉप स्पीड काफ़ी अच्छी है, पर मैं ज़्यादा देर तक चला नहीं पाया इस बाइक को बिकॉज जो टेस्ट राइड इस बाइक की मोस्टली किसी को अवेलेबल नहीं की जा रही। मेरे लिए उन्होंने स्पेशली इस बाइक की टेस्ट राइड अरेंज कराई थी क्योंकि इस बाइक की टेस्ट राइड कहीं नहीं मिल रही है। सो इसलिए और इस बाइक पे कोई नंबर या कोई टेम्प्रेरी नंबर कुछ नहीं था, इसलिए मैं रोड पे ज़्यादा चला नहीं पाया। मैंने सर्विस लेन पे बस इसकी छोटी टेस्ट राइड ली है। इसका पूरा वॉक थ्रू आएगा यार। मैंने बात की है यहाँ पे अपने किसी फ्रेंड से
सो ही विल मेक मी अवेलेबल RR310 सम टाइम, मतलब उसने डिलीवरी ले चुका है बाइक की। वो फर्स्ट सर्विस के बाद मेरे को देगा बाइक थोड़े दिनों के लिए, ताकि मैं उसकी टेस्ट राइड ले सकूँ, पूरा आपको रिव्यू दे सकूँ अच्छा। और अभी मैं अपनी बाइक दे चुका हूँ सर्विस के लिए, जो ऑलमोस्ट हो चुकी है। तो अभी मैं थोड़ी देर अपनी बाइक लूँगा सर्विस से, फिर आपको बताता हूँ बाइक में क्या क्या हुआ है, क्या चेंजेस हुए हैं। और अगर किसी को कंपैरिजन चाहिए, मतलब जैसे RTR 200 और RR310 या फिर ड्यूक 390 और RR310 का, तो बताओ यार कमेंट सेक्शन में, वो भी बनाते हैं थोड़े टाइम में जल्दी से। अब जाते हैं बाइक लेते हैं सर्विस से। गाइस, तो बाइक की सर्विस पूरी हो चुकी है, बाइक मैंने ले ली है पूरी तरह। मतलब मैं आया तो था सिर्फ एक रूटीन सर्विस कराने के लिए, लेकिन जो थोड़ी बहुत मेरे को प्रॉब्लम्स फेस हो रही थी, ज़्यादा नहीं थी, एक आधी प्रॉब्लम थी यार माइलेज वगैरह की, वो भी सारी ठीक हो गई हैं। बाइक लग रही है बहुत प्यारी। तो जल्दी से दिखाते हैं आपको एक बढ़िया सा बी रोल। तो कैसा लगा? बढ़िया था। तो अब मैं यहाँ से जा रहा हूँ सीधा घर। जो भी बाकी की बातें हैं, जो मेरा रिव्यू है RR310 के मामले में, और जितनी भी सारी बातें हैं, वो मैं आपको जल्दी से घर जाके बताता हूँ। तो चलते हैं घर। 20 minutes later. ओके, तो गाइस अब मैं आ चुका हूँ घर। बहुत ज़्यादा एग्जॉस्ट हो चुका हूँ यार, बहुत ज़्यादा लिटरली एग्जॉस्ट हो चुका हूँ। जहाँ तक बाइक थी यार, मेरी बाइक को क्या हुआ? मेरी बाइक को कुछ नहीं हुआ, मेरे को बस उसकी एक रूटीन सर्विस करानी थी। उसमें थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम आ रही थी यार, जैसे माइलेज थोड़ी कम दे रही थी, वो तो चलो चलता ही रहता है यार। 200 सीसी बाइक है और मैं थोड़ा चलाता भी एग्रेसिवली हूँ। बाकी बात रही RR310 की, द बाइक वॉज फिनोमिनली अमेजिंग। आई जस्ट डोंट हैव एनी वर्ड्स टू एक्सप्लेन। बाइक वॉज ऑसम, सीरियसली आई जस्ट लव दैट बाइक। यार ऐसी बाइक नहीं है कि बाइक में कोई कमी नहीं है, हर चीज़ में कोई कमी होती है यार। ड्यूक 390 के कंपैरेटिवली वो थोड़ी अंडर पावर्ड है, क्योंकि यार ऑब्वियसली ड्यूक 390 ऑलमोस्ट 400 सीसी सेगमेंट में आती है और ये 300 सीसी सेगमेंट में आती है। 313 सीसी का इंजन है इसका, बट स्टिल बाइक हैज़ अमेजिंग पावर डिलीवरी। तो बाइक सिटी राइड्स के लिए काफ़ी कंफर्टेबल है यार। मैंने चला कर देखी है बाइक, में रोड पर नहीं चला पाया क्योंकि टेस्ट राइड वो लोग किसी को अवेलेबल नहीं करा रहे हैं। उन्होंने स्पेशली सिर्फ मेरे को एक छोटी सी टेस्ट राइड दी थी, ताकि मैं आप लोगों को रिव्यू बता सकूं बाइक का। और जो बाइक का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, मतलब जो बाइक का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है ना यार, उसमें इतनी इन्फॉर्मेशन है ना कि बहुत, मतलब जो इन्फॉर्मेशन एक डेली राइडर को चाहिए अपनी बाइक के बारे में ऑन अ डेली रूटीन, एवरीथिंग इज़ अवेलेबल विद परफेक्शन। मतलब जो चीज़ें उसमें शो हो रही हैं काफ़ी एक्यूरेसी से हैं। जो फ्यूल मीटर है उसका, वो भी बहुत हद तक एक्यूरेट है। तो गाइस बाइक मेरे को बहुत अच्छी लगी यार। आप बताओ कैसा लगा आपको मेरा रिव्यू? अगर व्लॉग अच्छा लगा तो यार लाइक ज़रूर करना। दिस वॉज द व्लॉग। आज का ज़्यादा इंटरेस्टिंग व्लॉग नहीं था यार, लेकिन मेरा हाथ यार, जब बंदा फ़ोन से कैमरा पे शिफ्ट होता है ना, हाथ पे बहुत जोर पड़ता है यार। चलो जो भी है यार, लाइक ज़रूर करना वीडियो को यार, भाई मेहनत कर रहा है तुम्हारा डेली। और सब्सक्राइब कर देना अगर अभी तक नहीं किया है, तो अगर कर दिया तो दोबारा वो बटन ना दबा देना यार, अनसब्सक्राइब हो जाएगा, मेरा ही नुकसान है। तो गाइज मीट यू नेक्स्ट टाइम, ओके बाय।